पीपल, दिस इज पंचम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल PR मोटो व्लॉग्स। तो मुझे एक पैकेट डिलीवर हुआ है फ्लिपकार्ट से। तो मैंने इस पे बाइक का फॉग लैम्प्स मंगाया है, वो भी सिर्फ 272 रुपीज़ के। तो मैं इसे पहले आपको अनबॉक्स करके दिखाता हूँ कि इसमें कैसे फॉग लैम्प्स है, एंड उसके बाद इसको बाइक में भी मैं इंस्टॉल करके दिखाने वाला हूँ कि इसका कैसा आपको आउटपुट मिलता है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, एंड चैनल पर नए तो चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। तो पहले खोलते हैं इस बॉक्स को। तो ये पैकेट मुझे फ्लिपकार्ट से डिलीवर हुआ है, खोलते हैं। तो ये अच्छी तरीके से बबल रैप में पैक्ड है, एंड ये रहे 2 पीस LED लाइट्स। इसमें कि आपके पूरा टोटल 9 LEDs है। एंड इसको खोलते हैं एंड आपको दिखाते हैं इसके अंदर और क्या है। तो ये रहे फॉग लैम्प्स, मैंने मंगवाए थे फ्लिपकार्ट से 272 रुपीज़ में। इसका जो ये बॉडी है बाहर प्लास्टिक है, एंड इसमें आपको यहाँ पे इतना बड़ा लगभग वायर मिलता है। नीचे आपको यहाँ पे क्लैंप दिया हुआ है इसको लगाने के लिए, एंड इसमें टोटल 9 LEDs है। तो मैं इसके ऊपर अभी इसको येलो फिल्म से इसको कवर करने वाला हूँ। तो अगर वो वाली वीडियो भी आपको देखनी है तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में देता हूँ, पर आई बटन में भी आ रहा होगा, तो सब वहाँ से देख सकते हैं। तो इसको मैं अब इंस्टॉल करूँगा बाइक में, उसके बाद आपको दिखाता हूँ कि इसमें कैसा लुक आता है। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो जैसा कि आप लोग यहाँ देख सकते हैं, ये यहाँ पे फॉग लाइट बाइक पे मैंने इंस्टॉल करवा लिया है, जो कि मैंने बाहर से करवाया जाके, क्योंकि आलस बहुत ज़्यादा हो गया है। एंड ये आप लोग देख सकते हैं फॉग लाइट यहाँ पे, ये येलो है फॉग लाइट हो गया है। तो मैंने इस पर भी एक अलग से वीडियो बनाई कि फॉग लाइट को घर पे कैसे येलो कर सकते हैं। तो वो वीडियो अगर आपने नहीं देखी तो प्राई बटन में भी आ रहा है, नीचे लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है। तो यहाँ आप देख सकते हैं। तो जो मैंने इस पर क्लैंप लगाए थे, ये क्लैंप मैंने यहाँ पे टाइट कर दिए है। यहाँ पे मैंने ऐसे क्लैंप से टाइट कर दिया फॉग के पे। तो आप इसे आप यहाँ पे भी लगा सकते हैं, या फिर आप यहाँ पे से लेग गार्ड पे भी लगा सकते हैं। आप फिर बहुत सारे लोग करते हैं कि यहाँ नंबर प्लेट पे भी लगा लेते हैं, तो आप उसे वहाँ पे भी लगा सकते हैं। तो ये मैंने यहाँ पे से लगा दिया फॉग लाइट को, एंड इसके जो अब पोजीशन देख सकते हैं, ये थोड़ा नीचे की तरफ टिल्ट किया हुआ है, जिससे कि मुझे रोड पे क्लियर व्यू है। बहुत लोग का होता है फॉग लाइट वो नीचे टिल्ट नहीं करके रखते, एकदम सीधा स्ट्रेट रखते हैं, जिससे कि सामने वाले के फेस पे इसका लाइट पड़ते रहता है, एंड फिर सामने वालों को देखने में दिक्कत हो जाता है। एंड इसका जो वायरिंग है मैं दिखा देता हूँ यहाँ पे। तो ये यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे को दिख रहा, तो ये यहाँ पे एक नट पे लगा हुआ है, तो इसका ये नेगेटिव वाला, एंड उसका वायर है जो दोनों मैंने फॉग लाइट का जो पॉजिटिव है उसको बाइक के इग्निशन से यहाँ पे कनेक्ट कर दिया गया है अंदर में। तो आप इसे जाकर इजीली बाहर से करवा सकते हैं, क्योंकि घर में अगर आपके पास टूल्स नहीं है तो आप इसके ऊपर खोल नहीं पाएंगे इसका हेड सामने से। एंड मैंने इस पर एक 50 रुपीज़ का और एक स्विच भी लगवाया है, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पे प्लेस किया है। तो एंड ये जब इग्निशन ऑन होगा तभी ये लाइट ऑन ऑफ हो पाएगी। जैसे आप देख सकते हैं अभी बाइक की इग्निशन ऑन है, बट बाइक स्टार्ट नहीं है। तो ये देख सकते हैं फॉग लाइट ऑन हो गई, एंड इसका जो थ्रो है सीधा देखिए रोड पे पड़ेगा सामने में, जैसे कि फॉग में चलाने बहुत ईजी होगा। एंड आप देख सकते हैं जो येलो मैंने इसे किया है, इससे इसका जो लाइट है वो थोड़ी येलो इस टाइप की पड़ी है, जबकि ये है वाइट लाइट मैन सामने कि आप लोग देख सकते हैं। ये है मेरी बाइक का लुक फॉग लाइट ऑन होने के बाद रात में। एंड ये देख सकते हैं इसका फॉग लाइट का थ्रो कितना बढ़िया आ रहा है। एंड इसके जो ये फॉग लाइट का सिर्फ थ्रो है, हेडलाइट इसके ऑन नहीं है अभी। मैं आपको एक बार इधर से दिखा देता हूँ, देख सकते हैं फॉग लाइट का थ्रो कितना अच्छा है। मैं अगर आप लोग को आगे से दिखा दूँ तो ये देख सकते हैं बाइक अभी कैसे इग्निशन ऑन है। एंड ये रहा इसका नॉर्मल हेडलाइट का थ्रो, एंड अब इसके फॉग लाइट को करते हैं ऑन। ये देख सकते हैं इसका फॉग लाइट का कैसा लुक आ रहा है। अब कंपेयर इजली कर सकते हैं इसका नॉर्मल हेडलाइट और फॉग लाइट ऑन होने के बाद। तो यही था इस वीडियो में। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, एंड पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स में भी बताएं, एंड चैनल पे नहीं तो कर लीजिएगा सब्सक्राइब। मिलता है आपसे जल्द एक वीडियो में।